आज चले हैं बाबू रूपराम जी कारोबार के ट्रैक्टर का एड्रेस भी ठीक हो गया तो वो डालने के लिए जा रहे हैं बाइक से। नहर नहर चले हम। ये देखो गाय आगे नहर के अंदर लगता है, गाय बेचारी मर गई, घास आ गई है नहर में आई है। बहुत जल्द काम हो गया, बेचारी पक्की नहर है, गाय अंदर गिर जाती है, निकल नहीं सकती, बेचारी मर जाती है। ये हमारे गाँव की नहर है, एसडीएम नहर बोलते हैं।